अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों एवं साथियों। आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये ही नो गाड़ी टैंकर है और परफॉर्मेंस दिखाता हूँ कमांडो 220 पीसी की। ये मट्टी खुश्क है, जब भी ये स्क्रीन करती है ना एक्सीवेटर, तो मट्टी उससे ज़्यादा उड़ती है हवा में, तो इसके लिए ये पानी लगाया जा रहा है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये कमांडो 220 की परफॉर्मेंस चेक करें। ये प्यारे दोस्तों, मिट्टी को सलाब किया जा रहा है। पहले बहुत खुश्क थी, इसको तार किया जा रहा है, क्योंकि जब भी इसको स्क्रीन किया करेंगे तो
ये हवा में उड़ेगी, ये साथ में गर्म के लिए प्रॉब्लम है, और मिट्टी हवा तेज़ चल रही है इसलिए। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करो, ताकि हर मेरे भाई के पास वीडियो पहुंच सके। तो वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। ये वीडियो कैसी लगी आपको? ये कमांडसो 220 PC की मैं आपको वीडियो भेजी है, तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। सेहत का ख्याल रखो, दुआ में याद रखो। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।